जब से रुद्र स्कूल जाने लगा है ना, वो अच्छा बच्चा बन गया है। लेकिन जाते वक्त रोता जरूर है स्कूल, लेकिन आते वक्त बहुत खुश होता है। शाम के 5 बज चुके हैं और मैं अपनी दुकान पहुंच गई हूँ। मैं यहाँ पे फ्राइड की ऑर्डर लगा रही थी। रुद्र ने पीछे से बोला, मम्मी मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो मैंने बोला, बना ले वीडियो मेरी। बाकी दिन से आज ना नॉर्मल फ्राइड वाले मोमोज ज़्यादा किए। साथ में आज मैं क्रीम सलाद चाप बना रही थी, तो मैं दिखा रही थी कि ऐसे बनाते हैं। वैसे तो आपको वीडियो में दिख ही रहा होगा, आज कुरकुरे का वीडियो कम है, फ्राइड के मोमोज की ज़्यादा वीडियो है। और ऐसे बढ़िया बढ़िया मोमोज फ्राइड करके मैं कस्टमर को दे रही थी। तो ऐसे तो आज का दिन, कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। बाय बाय दोस्तों।